हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक हेल्थ में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कोरेक्स टी सिरप को क्या है यूजेज और क्या है इसकी साइड इफेक्ट और कौन सी कंपनी द्वारा या मैन्युफैक्चरिंग की जाती है और इसके कॉस्ट के बारे में। तो चलिए टाइम को बिना गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कोरेक्स टी जो सिरप है वो 100 ml की बोतल आती है जो कि फाइजर कंपनी इसको बनाती है। वहीं इसकी कॉस्ट की बात करेंगे तो 122 रुपए की यह मार्केट में आ जाती है। तो उसके बाद देखेंगे इसमें क्या कंपोजिशन डाला गया है और इनमें क्या क्या कंपोजिशन से किन किन प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है। क्योंकि पहले मार्केट में कोरेक्स जो आते थे मेडिसिन जिसका लोग मिस यूज करते थे, इसलिए उसको बैन कर दिया गया है क्योंकि उसमें कोडिन था और कोरेक्स जो प्लेन आते थे उसकी जगह पे अब कोरेक्स डीएक्स आते हैं। तो आज के वीडियो है कोरेक्स टी सिरप के बारे में। तो इसमें देखेंगे कंपोजिडिन हाइड्रोक्लोराइड एंड कोडिन फॉस्फेट डाला गया है जो कि आपको खांसी को ये तुरंत ही ठीक कर देती है। जैसे कि अगर आपको किसी प्रॉब्लम से खांसी होती है या एंटी एलर्जिक या एंटी टसिव या फॉर ड्राई कफ, यानी कि यह सूखी खांसी के लिए इफेक्टिव होती है। यानी कि अगर आपको ज्यादा दिनों से खांसी होता है, आप कई सारे कफ सिरप का इस्तेमाल कर चुके हैं लेकिन आपको कोई प्रॉब्लम उससे ठीक नहीं हुई है, तो आप कोरेक्स टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसमें कोडिन डाला गया है जो कि आपको लेने के बाद थोड़ा सा नींद आ सकता है, क्योंकि बहुत लोग इसका मिसयूज करते थे नशा करने के लिए। यानी कि कोडिन के मात्रा से नासा भी होती है, इसलिए बहुत लोग मिसयूज करते थे, इसलिए कोरेक्स को बंद कर दिया गया है। और कोरेक्स टी को अगर यूज करना हुआ तो इस पे दिया गया है जैसे कि यह शेड्यूल H1 प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है जो कि आपको इसका इस्तेमाल यानी डॉक्टर के बिना सलाह से नहीं कर सकते। आप किसी मेडिकल स्टोर से आप बिना प्रिस्क्रिप्शन पत्र से आप नहीं खरीद सकते हैं इसको। तो चलिए देखते हैं खोल के किस प्रकार से जो सिरप आती है। तो कुछ इस प्रकार से सिरप आती है जो कि काफी इफेक्टिव और काफी अच्छी जो कंपनी की तरफ से पैकिंग किया गया है, जो कि फाइजर कंपनी ही बनाती है। यानी कि कोरेक्स भी फाइजर कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती थी और कोरेक्स जो प्लेन आते थे, यानी कि इसमें देख रहे हैं आपकी एंटी एलर्जिक, एंटी टसिव और फॉर ड्राई कॉफ सिरप। यानी कि अगर आपको खांसी सूखा हो रहा है, बलगम नहीं आ रहे हैं, तो आप कोरेक्स टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि यह एलर्जी से होने वाली खांसी को भी यह ठीक करता है। क्योंकि अगर आपको खांसी हो रही है एलर्जी की वजह से हो रही तो उसको यह ठीक करती है। ऐसी इसकी डोज की बात करेंगे तो डोज इसके डॉक्टर्स तय करते हैं। ऐसे आप 10 ml सुबह शाम ले सकते हैं। अगर आप एडल्ट है तो एडल्ट के लिए यह सिरप आती है, जो कि आपको इसको लेना हो तो डॉक्टर के बिना प्रिस्क्रिप्शन से आप नहीं ले सकते हैं या किसी मेडिकल स्टोर से आप नहीं खरीद सकते हैं बिना प्रिस्क्रिप्शन। सिरप के कंपोजिशन कंटेंट देखेंगे तो इसमें डाला गया है ट्राइफोलोडिन हाइड्रोक्लोराइड 1.25 mg में। उसके बाद वही कोडिन फॉस्फेट की बात करें तो 10 mg में अवेलेबल किया गया है, जो कि इसको किन किन लोगों को नहीं लेना है। तो अगर आप प्रेग्नेंट ले लीजिए है तो आप इस सिरप को इस्तेमाल बिल्कुल ना करें डॉक्टर के बिना प्रिस्क्रिप्शन से। और अगर आप बच्चों को दूध पिला रहे हैं तो भी आप इसका इस्तेमाल नहीं करें, ज्यादा बेटर आपके लिए होगा। अगर आपको डॉक्टर इसका इस्तेमाल करने के लिए बता रहे हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर के आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करेंगे तो आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। और मैं यही सजेस्ट करूंगा कि आप कोरेक्स टी सिरप का मिस यूज ना करें। अगर आपको खांसी की प्रॉब्लम है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज आप बिना खांसी के आप नशे के तौर पे इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है, नहीं तो आपको प्रॉब्लम खड़ा कर सकती है। और इसकी बेनिफिट की बात करेंगे तो सबसे पहले ये तो शुगर फ्री आती है। अगर आप डायबिटीज के पेशेंट है तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें आप कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती है आपको। इस सिरप को आप नाइट में ले, ज्यादा नींद आ सकते हैं। उसके बाद इसको ड्राइविंग करते समय आप इस सिरप का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें तो ज्यादा बेटर होगा। तो अगर आपको इस सिरप का इस्तेमाल करना हो तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में कोई सुझाव पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स में जरूर से बताएं, मैं हर कमेंट्स का रिप्लाई देता हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।